यह कार मेरे लिए ठीक रहेगी। अरे बच्चे, तुम्हें क्या चाहिए? ओए भिखारी, भीख मांगने जा, चल यहाँ से निकल। पहले अपनी जुबान को संभाल और फिर बोल मैं कार खरीदूंगा। हाँ लाओ कार्ड मुझे दिखाओ। मैं तुमसे नहीं इनसे कार खरीदूंगा। मैडम, इस भिखारी का कार्ड नहीं चल रहा। भिखारी, तुम हमसे मजाक कर रहे हो? इसे बाहर फेंक दो। मेरे पास मत आओ, मेरा चाचू बड़ी कंपनी का मालिक है, वह पूरा शोरूम खरीद सकता है। हंसो मत वरना मार डालूंगा। ये लो, अभी बनाया है, खा लो। अरे शुक्रिया दीदी। बेटा, तुम भिखारी कैसे बने? मैं असली भिखारी नहीं हूँ, मैं एक बड़ी कंपनी का बारिश था, लेकिन मेरे चाचू ने मुझे बाहर भेजना चाहा, इसलिए मैं घर से भाग आया। लगता है बेचारा भूख से पागल हो गया। ये पैसे रख लो, मैं काम पर जा रही हूँ। तो तुम यहाँ हो? मैंने पार्टी में 10 लाख खर्च किए हैं, चलो मेरे साथ। पार्टी में क्या रखा है? चाचू, मैंने आपके लिए एक लड़की देखी है, वो बहुत ईमानदार है। कहाँ घुसी जा रही हो? तुम्हें नौकरी से निकाल दिया गया है, जाओ और भीख मांगो। तुम उसे हाथ नहीं लगा सकते। तुम भिखारी फिर आ गए। सबसे महंगी कार खरीदूंगा इस लड़की के नाम पर। तुम भिखारी के पास इतने पैसे कहाँ से आए? जरूर तुमने चोरी किए होंगे। उसने चोरी नहीं की, ये पैसे